अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड, आज हम डिस्कस करेंगे जॉब्स के हवाले से। जो यस्टरडे को यानी कि 21 तारीख को पीएसए का टाइपिंग टेस्ट हुआ है, उसमें कौन से पैराग्राफ आए थे वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले ये स्क्रीन पे शो हो रहा है, नो वी हैव डिवाइस्ड रोबोट दैट आर मच मोर कंपेटिबल कॉम्प्लिकेटेड देन एनी अदर। ये एक पैराग्राफ आया था डियर फ्रेंड। उसके बाद जो है ये काफ़ी लंबा पैराग्राफ था, तो आपको 5 मिनट का टाइम दिया गया था, उसके अंदर लिखना था इसको। और उसके बाद उर्दू का जो पैराग्राफ आया वो ये है कि ख्वाबों की तकमील एक तरफा सफ़र नहीं होती, बल्कि ये मेहनत, इस्तकामत और तवज्जो का सफ़र होता है। उर्दू का ये पैराग्राफ आया हुआ था, ये भी काफ़ी लंबा था। जिनकी स्पीड 100 वर्ड थी वो ही इसको पूरा कर सकते थे। उसके बाद उर्दू का एक और पैराग्राफ आया था, अमन और सलामती पर माशरे की बुनियादी ज़रूरत होती है बग़ैर अमन के। ये उर्दू का पैराग्राफ आया हुआ था। और इसके बाद जो ज़्यादा पैराग्राफ आया वो ये वाला था कि खैरात देना एक अहम इखलाकी और माशरती फरीज़ा होता है जो इस्लामी तालीमात का हिस्सा होता है। आप वीडियो को पॉज करके ये पैराग्राफ पढ़ लीजिएगा। अगर नेक्स्ट टाइम आपका जो कभी भी टाइपिंग टेस्ट आए तो इन पैराग्राफ के ऊपर ख़ास तौर पे जो है वो ऐसे पैराग्राफ आएंगे, इनकी प्रैक्टिस करनी है आपने। और इसके बाद ब्लड इज़ एन इम्पोर्टेंट फ्लूइड दैट कीप्स अस अलाइव। एक ये वाला पैराग्राफ बहुत ज़्यादा कल आया हुआ था, तो आप वीडियो को पॉज करके ये पैराग्राफ देख लीजिएगा। नेक्स्ट टाइम अगर आपका कहीं टाइपिंग टेस्ट हो तो सेम पैराग्राफ आते हैं, आप इनकी प्रैक्टिस अच्छे तरीके से कर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।